activity because four tribal people. It's amazing personality. He has been awarded Padma Sri. I believe Padma Bhushan also. Such a wonderful person. And why I'm talking about the Baba Amte in the first class itself? And there are a number of people like Baba Amte. If you look into Bhudan, started by Vinoba Bhave, what he talked about? People voluntarily gives you place up to give a land to the village community, a pool where there will be all the surplus land will be pulled together and that will be distributed to the poor landless people. And thousands, hundreds of acres of land were collected. I mean, land is a basis commodity. And land is not like rice, chawal, dawal, sugar, sugar that you can carry from one place to another. In that village or panchayat or locality, any poor person doesn't have a piece of land, at least can bank upon this. So both their movement that was in 70s and 80s and was a pioneer in many ways because Vinoba Bhave, a parallel to Mahatma, one can say, he never been a party politics like any other persons of that generation like Jayaprakash Narayan or say Rammanohar Lohia. They were towering personalities. But Vinoba Bhave went out of politics. He wanted to found a true revolutionary, in the sense, a true leader of the masses to pioneer rural development. Believe me, land is such a precious commodity, as all of us know in films, in novels, in our day-to-day life. For an inch of land also, there is a need, or, I mean, no need in fact, the situation escalates, a brother also murders his brother. A bhai bhai ko maarta hai, beta baap ko maarta hai, bhai behen ko maarta hai. I mean, all these talks. But the call of clarion call of Vinoba Bhave was a mesmerizing effect on the mind, hearts and souls of the people. People voluntarily gave up their land to the village level committee which looked into it. Suppose I have 10 acres of land, but I don't need 10 acres of land because say my parents are working, my children are working, and economically well-being person, what of the land I'm doing? I can keep 5 acres. The rest 5 acres I'll give it to a committee on the name of the Sarvodaya. And this Sarvodaya movement talked about taking land from the landlord, the rich people, or not cultivating people, and voluntarily, freely giving it to the poor people who deserves it for the livelihood generates. Such was the impact of Sarvodaya movement on the mind and activities of the people. In the 80s, Vinoba Bhave I'm talking about. Similarly, if you look into actions, I mean, I'm giving these examples, you can draw a parallel among all of them, where you will come to a conclusion that voluntary action is the sole criteria for the growth of development and rural area. Subsequently, in fact, government schemes comes in, funding agency roped in, CSR policies of the various organizations will be supporting you, but you have to start the beginning somewhere down the line, alone, voluntarily, by yourself or group of persons, like-minded persons. I'm just giving a couple of examples. Similarly, if you look into Aruna Roy and Bunker Roy, they left the job. IAS officers, he's a bureaucrat. Her husband also went to Thelonia, Rajasthan. I hope you know about Thelonia experience. Dungarpur, Thelonia, People's Barefoot College, Gram Sabha, Social Adich. They talked about people's participation in Gram Suraj, which is today become the sole mantra, basic philosophy of Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Started as an experiment, subsequently became an policy, Act, Manrega. What I'm trying to argue, these people, with the help of local communities, volunteered themselves to work with the people in a hinterland of Rajasthan, which is otherwise, more or less, I won't say it's like a Marudyan, but it's like a desert, but it's not a productive area in terms of agriculture and all those other things. But they pioneered the movement by clawing people together, talking about their voluntary action, and they wanted to have the right to information to know how the money comes to the panchayat and how the money is being spent by the panchayat, adhipati, adhyak, or sarpanch, or panch, or head panch, whatever the terminology can use. What I'm trying to argue, I want to put forward the voluntary action and activities of the people at Thelonia and Dungarpur became a classic example in the history of Indian context in the domain of rural development, as well as milestone in the process of both right reformation and social audit. It started with voluntary action, remember. Subsequently, the act came into existence, policies came, then you make it mandatory of social learning about knowing what are the activities being taken care of, what the persons got benefits, how much money is being spent. But
started with people's voluntary acts. Similarly, all of you know about Sundarlal Bahuguna's Chipko movement. I'm sure some of you went to activism in the domain of environment, ecology, etc. Under the leadership of Sundarlal Bahuguna, when the trees are being cut down, fell down in the Uttarkashi, and Uttarakhand, Tarai region, Uttarkashi, etc., the tribal rural women voluntarily come forward, join together, and embrace the tree. And when the contractors people came to cut that tree, they say, "Aapko marna hai to pehle humko mariye, uska baad ped ko mare." There was no rule at such at the time. There was no forest art as such. These innocent, illiterate, poor, marginalized tribal women of rural hinterland of Uttarakhand gave a classic example that by the voluntary action of these Anpar, Gamara, ladies, tribal ladies, the protection of the environment is possible, and the mighty forces of the contractor, jungle contractor, or government forces also cannot stop them. They protected. There was a fight. Some of them went to jail. But at the end of the day, the people became victorious. In other words, the protection of the environment, forest, ecology became classical, feasible, which is a classic example in Uttarakhand, because of the epoch, because of the leadership quality, I mean the contribution and selfless sacrifice of the ladies, tribal ladies, under the leadership of Sundarlal Bahuguna. This is a classic example. I hope you know about Association for Volunteer Agency for Rural Development, AVAR, which is stationed in Delhi headquarters. They have a branch in Northeast region. Sanjay Ghosh, Irma product, went there. Majoli, Jorhat. In the district of Jorhat, there is a place called Majoli, subdivision. Probably become a district very recently, which is an island. Sir, कुछ समझ नहीं आ रहा है. आप हिंदी समझ पाते हैं, इंग्लिश समझ पाते हैं? सर, इंग्लिश भी समझ पाते हैं और हिंदी भी, बट कुछ क्लियर नहीं हो पा रहा है. टॉपिक क्या चल रहा है, मतलब? I was talking about voluntary actions in development. Then सर, I जो बोलिए बोलिए सर, बट थोड़ा ना ये जो आप बोल रहे हैं ना, स्पीड को थोड़ा नॉर्मल करिएगा, मतलब थोड़ा जल्दी जल्दी निकल जा रहा है. हाँ सर, फ्लुएंटली इंग्लिश बोल रहे हैं सर, NGO located in Delhi, near Gandhi Peace Foundation. They had a branch in Northeast. Looking to the development aspect of Northeast, Northeast to hai India ka, Uttar Purv area mein kaam karne ke liye unhone ek branch khola tha. And that center was headed by a young boy of your age, Sanjay Ghosh. You type in Google comment, it will come out. Sanjay Ghosh Ponte is a bright chap, product of Irma. After coming out of Irma, he was given a chance in NDTV to work, left NDTV, worked in Urmul, Upper Rajasthan Mill Union Limited, another volunteer agency working with the poor tribal people in Rajasthan. From there, he went to Oxford by getting a fellowship. I don't know whether he did the master's or PhD from Oxford, but returning to India, he didn't join any job. A bright job who went to with certain like-minded person, apne ke doston ke saath unhone Northeast kaya. वहां पर माजोली एक जगह है. टाइप इन गूगल कम आउट व्हाट इज माजोली. माजोली इज एन आइलैंड इन द डिस्ट्रिक्ट ऑफ जोरहाट इन द मिड ऑफ रिवर ब्रह्मपुत्र. रिवर ब्रह्मपुत्र रिवर बहुत बड़ा नदी है इंडिया में, लाइक गैंगेस रिवर. उसका अंदर एक आइलैंड है, उसका नाम माजोली है. माजोली इज अ सब डिविजन, इट्स कम्स अंडर जोरहाट, सॉरी यस जोरहाट डिस्ट्रिक्ट. बट वहां पर ये प्रॉब्लम हो रहा था, माजोली आइलैंड का जो लैंड होता है वो निकलता जा रहा है, आई मीन कम होते जा रहा है. ब्रह्मपुत्र रिवर में पानी में मिल जाता था. तो दिस जेंटलमैन संजय घोष विद हिज फ्रेंड्स, आपके जैसे बहुत यंग लोगों के साथ उन्होंने काम करना शुरू किया. उन्होंने सेल्फ कंट्रीब्यूशंस लोगों से लेकर वॉलंटियरली द पीपल कम फॉरवर्ड, वो उन्होंने बंद, उन्होंने लैंड को चारों तरफ से सीमेंट कंक्रीट में उन्होंने बनाने की कोशिश किया लैंड के, सो दैट वो पानी में और गिरेगा नहीं. बिकॉज रोज हर साल पैसा आता है, कंट्रैक्टर पैसा लाता है, थोड़ा बहुत काम कर लेता है, फिर ऐसे ही चलता रहता था.
तो जो उन्होंने काम किया फिर लोग रोजी रोटी कैसे चलेगा। उन्होंने वहां पर बहुत बांबू होता है, आपको पता होगा मेघालय आसाम में वर्ल्ड का सबसे वेराइटी ज्यादा वेराइटी अच्छा बांबू होता है। बांबू से कैसे वेरियस प्रोडक्ट्स होगा उनका साथ NIFT नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन टेक्नोलॉजी का प्रोडक्ट है, PISS का स्टूडेंट थे, NID का स्टूडेंट थे, IIT का स्टूडेंट थे, हिमसेल पेस्ट प्रोडक्ट का फिर्मा, ये 7-8 बंदे वहां पर लोगों के साथ मिलकर काम करना शुरू किया विदाउट एनी हेल्प फ्रॉम गवर्नमेंट। उन्होंने इतना सारा काम किया, गवर्नमेंट का जो कॉन्ट्रैक्टर है उन लोगों का रोजी रोटी में फिर थोड़ा सा बाधा आ गया। अल्टीमेटली दे ट्राइंग टू गिव ए ट्रांसफॉर्मेशन, ए रिवोल्यूशनरी चेंज अमंग द पीपल ऑफ मजोली बाय गिविंग देम द ऑल्टरनेटिव मींस ऑफ लाइवलीहुड। आपको पता है आसाम में गामछा बनता है, मान लीजिए गामछा को थोड़ा सा कैसे डिजाइन में बना जाए उसके इंटरनेशनल मार्केट बनेगा, बांबू में कैसे बहुत सारा अच्छा प्रोडक्ट बनेगा, लोकल डिजाइन कैसे रहेगा, उसका मार्केटिंग कैसे रहेगा, उन्होंने मिलकर सब काम कर रहे थे। तो लोगों को एक होप आया, ए रे ऑफ होप हैज इमर्ज्ड इन द माइंड ऑफ द पीपल। उनको लगा कि हमारे लिए जैसे भगवान कोई दूत को भेजा है, लोग उनका साथ काम करने लगे वॉल्यूंटरीली एंड दे वर अर्निंग देयर लाइवलीहुड, अपनी रोजी रोटी को वहां से लोग कमा रहे थे। बट कॉन्ट्रैक्ट लोगों ने मिल करके संजय घर को फिर ले लिया, उनको पता नहीं कहां पर मारा, ब्रह्मपुत्र में डाल दिया। तब से वो 97-98 के बाद मैं कर रहा हूँ, 96 का 97 का, आज तक संजय को उसको डेड बॉडी नहीं मिला। बट विद अ वेरी स्मॉल टाइम, एक साल दो साल में संजय घोष साहब, आप प्लीज गूगल में चेक कीजिए, आप यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं, होप आप लोगों का नॉलेज होगा थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन, मान लीजिए नहीं भी थोड़ा सा पढ़िए चेक कीजिए मैं जो बता रहा हूँ, AVARD AVARD संजय घोष, मान लीजिए बहुत सारा चीज आ जाए। एंड अभी तक ऑफिशियल डिक्लेरेशन है संजय घोष लापता, उनको उल्फा लोगों ने किडनैप करके ले लिया था और मार करके ब्रह्मपुत्र रिवर में डंप कर दिया था। बट एज अ मैटर ऑफ फैक्ट आप मुझे पूछेंगे क्यों ऐसे हुआ, क्योंकि संजय घोष वहां पर वॉलंटरी एक्शंस में रूरल डेवलपमेंट एक्टिविटीज करना चाहते थे, लोगों के साथ रहकर, लोगों के साथ मिलकर के, लोगों के अंदर रहकर के, उनका लोकल रिसोर्सेस यूटिलाइज करके प्रोडक्ट बना के उसका इंटरनेशनल मार्केट को लेके लोगों को पैसा देकर एक जो चेंज आ रहा था, गवर्नमेंट का सपोर्ट नहीं था। बिकॉज आई एम टीचिंग विद द पेपर वी डिस्कस अबाउट वॉलंटरी एक्शंस इन द डोमेन ऑफ रूरल डेवलपमेंट। And I give a concrete example about Sanjay Ghosh, about Aruna Roy, Bankar Roy, about Baba Amte. I talked about Sundarlal Bohuguna as far as Uttarakhand ka jo tribal logo ne mil karke forest ecology ko unhone jaise protection diya tha. Voluntary actions. Because see, unka demand tha, ye hamara vriksh hamara matru devta hai, mata hai. They worship the trees actually. And they said, before you kill our mother, please kill us. They embraced the tree when the contractor people came to cut the tree. So look at the commitment of the people. Aap un logon ka thoda sa andar jaiye. Sochiye un logon ka tarah ki unhone kyun aise kiya tha. In other words, there were voluntary actions. Government unko support nahi kiya. Media wala support nahi kiya tha. NGO unko support nahi kiya. Apne pair mein khade hokar unhone dikha diya tha ki if at all hum log milkar karenge, we can create wonders. I will partly talk about something very interesting to know people like you. Hopefully some of you can take the internship, given a chance. I will talk about NDDB, National Dairy Development Board. I hope, मुझे उम्मीद है आप लोगों को किसी को पता होगा ये वर्गीज कुरियन साहब कौन है, आपसे कोई बता सकता है वर्गीज कुरियन? अमूल संस्था का, हाँ बोलो बाबू, अमूल का क्या हुआ? फाउंडर है वो। हाँ अमूल क्या होता है बाबू बताएंगे थोड़ा सा? उत्तम डेयरी प्रोडक्ट है, डेयरी प्रोडक्ट। हाँ डेयरी प्रोडक्ट तो अमूल है, लेकिन अमूल ऑर्गेनाइजेशन क्या है? सर श्वेत क्रांति के जनक थे और एक्चुअली अमूल सहकारी संस्था टाइप का है, कुछ कोऑपरेटिव टाइप। राइट। इन अदर वर्ड्स एक जमाना में इंडिया में मिल्क प्रोडक्शन नहीं होता था। इंडिया को मिल्क प्रोडक्शन में सेल्फ सफिशिएंट बनाने के लिए जो ऑपरेशन प्लॉट दुग्ध बनिया बनाया गया था इसका कंट्री में, बच्चे यहाँ पर मर रहे थे, माँ का दूध से इतना कोई दूध नहीं था। उसका बाद जब अमूल मार्केट में आया, इट बिकेम ए हाउसहोल्ड नेम, सबका घर घर का बच्चा, आप लोग भी अमूल खाए होंगे, हम भी खाए, हमारा बच्चा भी खाए। अमूल बिकेम अमूल्य मीन्स प्राइसलेस, अनमोल, इसका मीनिंग देयर बाय इज अनमोल, वहां से अमूल शब्द को लाया गया है। तो उसका पहले क्या था, अमूल इज लोकेटेड एट आनंद, अमूल का फुल फॉर्म है आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड, दैट वाज
फाउंडेड बाय बर्जेस कुरेन। कुरेन साहब गुजरात का नहीं थे भाई साहब, वो केरला के थे। वो डायरी इंजीनियर भी नहीं थे, मैकेनिकल इंजीनियर थे, इसको में जॉब कर रहे थे। उनको एक फेलोशिप मिला बाहर का, हम अमेरिका जाने के लिए फेलोशिप पाकर गए। वहां पर उन्होंने डायरी टेक में कुछ कोर्स किया था। उन्होंने जब इंडिया वापस आया, वो जब फेलोशिप का एग्रीमेंट था, मास्टर्स डिग्री 2 साल पढ़ने का एग्रीमेंट था कि आप आकर इंडिया में काम करेंगे, लेकिन उसका पहले टिस्को में काम कर रहे थे। वही डायरी में उन्होंने कुछ कोर्स किया, डायरी मैनेजमेंट समथिंग लाइक दैट। अभी क्या करेंगे, उन्होंने एक सूटकेस लेकर आनंद को 50 या 60s में आ गए। वहां पर पहले एक पॉलसन डायरी हुआ करता था, जो कि एक मेमेंसी था, तो ब्रिटिश जेंटलमैन चला रहे थे। पॉलसन डायरी लोगों से दूध लेता था, मार्केट में बेचता था, लेकिन लोगों को पैसा नहीं देता था। तो वहां पर पॉलसन को चैलेंज करके एक क्रांतिकारी विप्लव सृष्टि किए थे बर्गिस कुरेन। तो विप्लव क्या था, फार्मर्स आर द रियल प्रोड्यूसर्स, एंड जो चासी खेती बाड़ी, मतलब चासी मतलब यहाँ पर जो गाय दूध भैंस भैंस रखता है उनको चासी मानो। तो ये जो प्राइमरी प्रोड्यूसर है, he should be the real owner, he should get the real prices, remuneration, उसको अपनी बड़ा प्राइस, जो प्राइस मिलना चाहिए, मिलना मिलेगा, मिलना चाहिए। इसी मकसद को लेकर उन्होंने 1950s और early 60s में आ गए थे आनंद को सूटकेस लेकर बर्गिस कुरेन। उसका बाद उन्होंने जो किया, जो क्रांतिकारी विप्लव था, भारत में दुग्ध बनिया उन्होंने क्रिएट किया था। Like Green Revolution, White Revolution became a milestone in the development of the country. And remember, White Revolution precisely addressed the problem of rural farmers. The rural area में जो चासी खेती बाड़ी करते हैं उनका पास जो problem था, मान लीजिए आज दूध हुआ 5-7 लीटर, कुछ खाया कुछ बेचा बाकी नहीं बेच पाया। जब से अमूल आया, कोल्ड स्टोरेज, एक विलेज लेवल कोऑपरेटिव, आपका जो प्रोड्यूसर है अमूल आप कोऑपरेटिव में दे देंगे, कोऑपरेटिव से कलेक्शन होकर दूध सुबह 6 बजे आप दे दिया, 7 बजे वहां से दूध जाएगा अपना कंटेनर में, बड़ा कोऑपरेटिव डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में। वहां पर सब जगह से पंचायत की छोटा मोटा कोऑपरेटिव जो आएगा वहां पर वो कोल्ड स्टोरेज में रहेगा, फिर प्रोसेसिंग होगा, फिर टोन अनटोन जो जो होता है वहां से आइसक्रीम निकलेगा, दूध से छेना निकलेगा, बटर चीज पनीर ब्ला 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 ऑल दिस थिंग्स। एंड पहले तो बेचा जाएगा उसको मार्केट में, जो दूध नहीं बेचा जाएगा उससे प्रोडक्शन बनेगा। एंड उनका मकसद था कि कोऑपरेटिव में जो सपोज आप सुबह दूध दिया, शाम को आपको पैसा मिल जाएगा और टुमारो मॉर्निंग नेक्स्ट डे मॉर्निंग। कहने का मतलब था जो पॉलसन जैसे एक्सपर्ट कर रहा था पैसा नहीं दे रहा था, यहाँ पर चासी भाइयों को गाय भैंस जो रखे हैं उनका पैसा ठीक टाइम में मिलने लगा। एंड प्राइस कौन डिटरमिन करेगा, चासी डिटरमिन करेगा, नॉट अ कंज्यूमर्स। आप ले रहे हैं, मान लीजिए मैं चासी बेच रहा हूँ 40, 42, 45 मैं डिसाइड करूंगा, आपकी मर्जी हो तो लीजिए, मर्जी आपका पास पैसा नहीं तो मत लीजिए। तो ये जो कॉन्सेप्ट उन्होंने लाया उसमें क्या हुआ, जो प्रोड्यूसर से फार्मर से उनको ही बेनिफिट मिलने लगा। इन अदर वर्ड्स ही स्टार्टेड टू एस्टैब्लिश टुडे, हम जो कॉन्सेप्ट दे रहे हैं फार्मर्स प्रोड्यूसर्स कंपनी, वही कॉन्सेप्ट उन्होंने कोऑपरेटिव में लाया। इन अदर वर्ड्स कोऑपरेटिव डेवलपमेंट, बाय द वे व्हाट डू मीन बाय कोऑपरेटिव, सहकारी, सब लोग मिलकर काम करेंगे, समवाय। वहां पर बाय द वे दिस कॉन्सेप्ट इज टेकन फ्रॉम जर्मन बर्लिन, आई डोंट नो द अल्फ्रेन समथिंग द नेम, ऑड नेम, आई एम नॉट एबल टू प्रोनाउंस इट प्रॉपरली। वो जो कॉन्सेप्ट उन्होंने लेकर लाए थे एंड गांव-गांव में कोऑपरेटिव सोसाइटी उन्होंने बनाया। एंड बिकॉज गुजरात इज ए ड्राई जोन, यू नो, रिमेंबर गुजरात महाराष्ट्र वेस्टर्न साइड ऑफ द कंट्री एक्सेप्ट फ्रॉम पल्सेस wheat etc, agriculture is not that much productivity, is not that much good, or remuneration is not that much high, isliye wahan par kya hota hai log gaay bhai zyada rakhte hain। And Bhogis Kuren ka jo concept tha village mein cooperative, panchayat level mein bada cooperative, wahan se aega district level mein milk union, jaise Anand milk union hai, uska upar state level mein aayega GCMF, Gujarat Milk Federation, बिकॉज हर एक डिस्ट्रिक्ट में रहेगा एक एक करके यूनियन। एंड अमूल उसका ब्रांड नाम है अमूल्या, बिकॉज अमूल इज बिलोंग्स टू आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड। एंड सारा कंट्री के लिए रहेगा NDDB, नेशनल डेयरी डेवलपमेंट। एंड रिमेंबर बर्गिस कुरेन सब जब शुरुआत किए थे गवर्नमेंट का सपोर्ट तो था ही था, लेकिन ये सब वॉलंटियर एक्शंस था। पीपल केम फॉरवर्ड टू जॉइन द ग्रुप बिकॉज उनको पता था बाय जॉइनिंग दैट कोऑपरेटिव दे आर अर्निंग देयर लाइवलीहुड एंड द प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट दे आर सेलिंग इन द मार्केट, जो मार्केट में बेच रहे हैं उसका सही वैल्यू उनको मिल रहा है।
ये जो कॉन्सेप्ट लेकर उन्होंने आए थे, दैट वाज अमेजिंग, दैट वाज अ पायनियर इन द कंट्री. इसे इंडिया में कभी पहले नहीं हुआ, अदरवाइज शायद हम दूसरा कोऑपरेटिव मूवमेंट को पढ़े हुए, शायद कहां कहां पर हुआ है. आप इफ यू लुकिंग टू अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स, कैसे वहां पर शुरू हुआ है, क्रेडिट सोसाइटीज एटसेट्रा एटसेट्रा, बट इट्स अ वेरी क्रूड फॉर्म में चिट फंड, आज आप लोग देख रहे हैं, एनबीएफसी, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एटसेट्रा, कंपनीज एटसेट्रा. बट रियल कोऑपरेटिव, रियल सेंस में जो कोऑपरेटिव है, सब लोग समान है, जात लिंग धर्म का, आई मीन विदाउट एनी डिस्टिंक्शन ऑन द बेसिस ऑफ कास्ट क्लास जेंडर एटसेट्रा. फार्मर इज द फार्मर इज द फार्मर, ही इज द रियल प्रोड्यूसर. जो प्राइमरी प्रोड्यूसर है फार्मर, ये जो कॉन्सेप्ट लेकर शुरू किए थे, दैट हैज क्रिएटेड अ रिवोल्यूशनरी चेंज इन द डोमेन ऑफ रूरल डेवलपमेंट. लुक इनटू गुजरात, अब गुजरात को जाइए, देखेंगे गांव गांव में मिल्क कोऑपरेटिव, और उसका से लेकर पापड़ कोऑपरेटिव, लिज्जत पापड़ आपने सुने होंगे, सेवा ऑर्गेनाइजेशन, ऑल दिस आर एग्जांपल्स ऑफ वॉलंटरी एक्शंस. इनफैक्ट सेवा इज नॉट कन्फाइंड टू रूरल एरिया, इट्स अबाउट द अर्बन एरिया, बट नॉन दिस द कोऑपरेटिव मॉडल वर्गीस कुरियन ने शुरू किया था. सेवा भी उसको अपडेट किया, सेवा SEWA, सेल एम्प्लॉयड वुमेन्स एसोसिएशन. आप नाम सुने हैं, उनसे एक नाम जुड़ा है, नाम बताएंगे, उनको भी पद्मश्री मिला है. हेलो, प्लीज रेस्पॉन्ड टू माई क्वेश्चन. नाम क्या है? कोई महिला है, नाम तो याद नहीं आ रहा. यस यस, नाम बोलो. यस यस, यू आर राइट. हिला भट्ट. यस यस, हिला भट्ट. बाबू रूरल डेवलप पढ़ रहे हो, एक साल खत्म होने जा रहा है, इंटर्नशिप के लिए जाओगी, दो चार नाम ऐसे याद नहीं रखोगे बाबू. कल कोई पूछेगा कहाँ पर इंटरव्यू देने के लिए, क्या बोलोगे बाबू? ये सिंपली डिग्री नहीं है बाबू, इट्स अ प्रोफेशनल कोर्स. Like a doctor studies 5 years MBBS, he knows the heart, pulses, you know, शरीर का anatomy, physiology, biochemistry, medicines, couple of names. आप ही मान लीजिए आप rural development का doctor है और professional है, आपको नाम का NGOs, organizations, couple of rules, laws, acts, policies उतना याद रखना पड़ेगा बाबू. Be participative. Sir, his name is Ilavat. Yes, I बोल चुका हूँ already, 4 minutes हो गया बोल करके. आप मुझे पूछ सकते हैं सर, रूरल एरिया के लोगों के लिए काम कर रहे थे? नो, सर, वर्किंग फॉर द वुमेन ऑफ अर्बन स्लम्स, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर वुमेन और इनफॉर्मल सेक्टर एंड पोअर वुमेन पर्टिकुलर. बट सेवा ऑल्सो क्रिएटेड यू नो माइल स्टोन इन द डोमेन ऑफ डेवलपमेंट एज फार एज अर्बन स्लम रूरल वुमेन आर कंसर्न. तो मैं ये जो एग्जाम्पल्स आपको दे रहा हूँ, कहने का मतलब है कि voluntary action is the cornerstone, is the center of developmental activities. Hence, हम जब शुरुआत किए थे, बात कर रहे थे विनोबा भावे के बारे में. I hope आप लोग थोड़ा बहुत theoretical concept में पढ़ा होगा विनोबा भावे का सर्वोदय movement actually क्या precisely बोल रहा था. अभी भी आप लोग शायद पता नहीं कितना रूरल डेवलपमेंट एक्टिविटीज से जुड़े हुए हैं. देयर आर सम ऑर्गेनाइजेशंस वर्किंग इन द हिंटरलैंड विद द ट्राइबल पीपल, रूरल पीपल, बिलीविंग इन द प्रिंसिपल ऑफ वॉलंटरी एक्शंस लाइक सर्वोदय. गवर्नमेंट से फंडिंग नहीं लेते, अपन आपसे मिलकर करते हैं, ऐसे ही रहते हैं जैसे ट्राइबल लोग रहते हैं, रूरल लोग रहते हैं, उनका साथ मिलकर वहां पर ऑर्गेनाइजेशन शुरू करते हैं. हालांकि कभी कभी गवर्नमेंट उनको सपोर्ट कर लेता है, कभी नहीं करता है, बिकॉज देयर आर नंबर ऑफ प्रोग्राम्स पॉलिसीज. जब सपोज वो मनरेगा पर कुछ काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट का मनरेगा स्कीम आ गया, वेल एंड गुड, उनको सपोर्ट मिल गया. जब नहीं मिला कोई बात नहीं, अपने काम करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं. देयर आर सर्टेन गांधीयन ऑर्गेनाइजेशंस, देयर आर सर्टेन लाइक फॉर एग्जांपल द वे गांधी टॉक्ड अबाउट ग्राम स्वराज, विलेज रिकंस्ट्रक्शन, यू नो डिस्टिंक्शन, रिमूविंग द कास्ट बैरियर्स. एंड इसीलिए अभी भी हम जो महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट की बात कर, गांधी को नाम, गांधी का नाम दिया गया है बिकॉज मोहनदास करमचंद गांधी ऑल्सो गेव अ लॉट ऑफ थॉट टू रूरल डेवलपमेंट, राइट. इसीलिए हमारा जो 5 ईयर प्लान शुरू हुआ था 1951 का बाद, प्लानिंग कमीशन शुरू हुआ, इनिशियली प्लानिंग प्रोसेस हमारा शुरू हुआ, उसमें हमने गांधीयन थॉट को भी बहुत सारा दिया गया था. बिकॉज द होल कॉन्सेप्ट ऑफ कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम CDP, जहाँ पर विलेज, पंचायत, ब्लॉक, ये जो कॉन्सेप्ट आया, बिकॉज पहले पंचायत था, जिला पंचायत का कॉन्सेप्ट नहीं था, डिस्ट्रिक्ट वॉज देयर एज एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट, लेकिन अभी जो विलेज पंचायत, तालुक पंचायत और ब्लॉक पंचायत, जिला पंचायत, ये जो कॉन्सेप्ट आया, दैट इज बेसिकली गांधीयन कॉन्सेप्ट ऑफ सेल्फ सस्टेनिंग इंस्टीट्यूशन. से फॉर एग्जाम्पल पंचायत,
कौन से पंचायत आया, गांव का मुखिया लोग बैठेंगे, गांव का भलाई के बारे में डिस्कशन करेंगे, रोड कहाँ जाएगा, तालाब कहाँ खोला जाएगा, किसको कुछ साधन सरकार से कुछ मिलना चाहिए कहाँ मिलेगा, गांव का भलाई कैसे होगा, प्राइमरी स्कूल कहाँ पर बैठेगा, और गांव का छोटा मोटा जो आशा दीदी का सेंटर हो गया, कम्युनिटी हॉल हो गया, कि आंगनबाड़ी सेंटर हो गया, काम कर रहा है नहीं कर रहा है. इन अदर वर्ड्स, वी विल मॉनिटर आवर डेवलपमेंटल मैकेनिज्म. आई विल बी पार्ट एंड पार्सल ऑफ द डेवलपमेंट प्रोसेस. दैट्स द पॉइंट आई एम ट्राइंग टू आर्ग्यू. वॉलंटरी एक्शन, आपका खुद आप आएंगे, सो इच्छा में शामिल होंगे. दैट वाज द गांधीयन कॉन्सेप्ट ऑफ सर्वोदय एंड विलेज स्वराज. सेल्फ रूल, आई विल रूल मायसेल्फ, मैं खुद को शासन करूंगा. सेल्फ रूल, कभी कभी आपने जो गांधीयन थ्योरी थोड़ा सा पढ़े होंगे, गांधीयन अनार्किज्म, गांधी वाज अनार्किस्ट, ऐसी भी हम सुनते हैं पढ़ते हैं कभी कभार. That is something different. I won't discuss in this class. But Gandhian concept of rural development also, वो concept भी बात कर रहा था, voluntary action. In other words, जब तक आप खुद स्वेच्छा में आकर इसी process में शामिल नहीं होंगे, rural development कभी भी complete नहीं रहेगा. I hope you know about when community development program started. अब बताइए आरसी दे कौन है, नाम सुने आप लोग आरसी दे बाबू? No. विलेज प्लानिंग का जो कॉन्सेप्ट आया पंचायत लेवल में, आरसी दे इज द पर्सन उसको प्रोपोगेट किए थे. वो इंडिया के रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर भी रह चुके हैं. आई थिंक वाज मेंबर ऑफ प्लानिंग कमीशन. आपने नीलोखेड़ी एक्सपेरिमेंट सुना होगा, सॉरी हरियाणा का जो नीलोखेड़ी एक्सपेरिमेंट हुआ था, वो जो नीलोखेड़ी वाज टेकन एज ए कम्युनिटी ब्लॉक. वहां पर सपोज कोई डैम बना जा रहा है, सब लोग आएंगे मिलकर अपने परिश्रम, अपने लेबर को कंट्रीब्यूशन फ्री ले करेंगे. Material will be given by the government. They will make a dam. Suppose तालाब बन रहा है. जो community development program शुरू हुआ था नेहरू का time में, नेहरू was the prime minister of independence, स्वाधीनता पाने के बाद, जो पहला बंदा जो इसी process को pioneer pilot studies में हिसाब से लिया था, is R.C. Day. And the starting point was Nilokheri as an experiment in Haryana. अभी भी हरियाणा का SIRD State Institute of Rural Development आप लोग जानते होंगे, NIRD हैदराबाद में है, पर द होल कंट्री ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट इन द डोमेन ऑफ रूरल डेवलपमेंट. उनका भी रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम, उनका सिलेबस देखिए बहुत अच्छा है. मैं इरमा में था, दे हैव जस्ट फॉलोइंग द पैटर्न ऑफ इरमा, अ लिटिल बिट डिफरेंट. सिमिलरली एवरी स्टेट में SIRD है, यूपी का भी है स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ रूरल डेवलपमेंट, बिहार का भी है पटना में कहां कहां पर, जहां पर इलेक्टेड पंचायत हो गया, महिला सरपंच हो गया, बहुत सारे लोगों को ट्रेनिंग दिया जाता है वाटर सेट का ऊपर, डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग का ऊपर, लोकल प्लानिंग का ऊपर, जेंडर सेंसिटाइजेशन का ऊपर, आपकी जो पैसा आता है सोशल ऑडिट कैसे होगा, खर्चा कैसे होगा, आप बजट कैसे बनाएंगे पंचायत का, ऑन वेरियस एक्टिविटीज एंड प्रोग्राम्स ऑफ पंचायत एट लोकल लेवल. आई वॉज टॉकिंग अबाउट SIRD, अभी भी हरियाणा का नीलोखेड़ी में है, द एक्सपेरिमेंट स्टार्टेड एंड वहां से हमारा CDP Community Development Program India में शुरू हुआ था. I am talking about 51, 54, 55. That is the time I was talking about historic reference point. मेरा कहने का मतलब है वो जो concept था Community Development Program, वहाँ पर भी the idea was voluntary action. जहाँ पर हम program करेंगे, वहाँ पर people, general in general जनता, आम आदमी, not आम आदमी party of Arvind Kejriwal, I mean आप और मेरे जैसे आदमी, साधारण आदमी, लोग जो रहते हैं. They should come forward, be an active catalyst, participant in the process of dynamic development, dynamic rural development. In other words, the rural development jo hoga, simply government ka fund aayega, kharcha aayega, wo baat nahi hai. Be it health, be it primary education, be it forestry, social forestry, be it narega, be it horticulture, be it road making, be it any developmental or agriculture, the local people who are the real beneficiary will be voluntarily participating, then only the real benefit can trickle down to the lowest level in a proper manner. Otherwise, क्या होगा? हम दिल्ली से प्लान बना बना देंगे, प्रोफेसर लोग, एक्सपर्ट लोग, टेक्निकल पर्सन, IAS ऑफिसर, इरमा का प्रोफेसर, यू नो प्लानिंग कमीशन का एडवाइजर, एंड प्लान तो बन जाएगा पेन एंड पेपर में. जब हम उसको इम्प्लीमेंट करेंगे, जो प्रॉब्लम हो रहा है, आप लोग सोचिए, आप लोग तो मास्टर प्रोग्राम कर रहे हैं, वन ऑफ द कॉमन मिनिमम ऑब्जेक्शन और क्रिटिसिज्म अगेंस्ट एनी गवर्नमेंट प्रोग्राम इज, दिल्ली से बैठकर लोग प्लान कर रहे हैं रूरल लोकल लेवल में जो हकीकत, जमीन से जुड़ा हुआ जो हकीकत, जो रियल प्रॉब्लम है, उनका समझ में नहीं आ रहा है. एज ए रिजल्ट ऑफ व्हिच एट द एंड ऑफ द डे द प्रोग्राम इज ए बिग फ्लॉप. आई एम गिविंग ए कॉन्क्रीट एग्जाम्पल लाइक IRDP. बाबू बताइए IRDP क्या होता है, बताइए थोड़ा सा, आप लोग सुने होंगे.
यस सर, रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम यस सर आई प्रोग्राम यस सर हां 1987 या मतलब 6th पंचवर्षीय योजना के आसपास आ रहा था सर। हां तो 1987 नहीं बाबू, वो इन दैट केस 1975 से 80 का अंदर आएगा। आप मानकर 6 प्लस वाइज की योजना मानकर चलिए 5-5 साल ड्रॉप लिस्ट पिक। एनीवे लेट 70s में शुरू हुआ था, इट वाज इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम। वो प्रोग्राम का मकसद था जे जब IRDP प्रोग्राम हम बनाएंगे लोगों के लिए, गांव से सब लोग मिलकर गांव का यूनिक मॉडल ऑफ डेवलपमेंट विद यूनिट बनाएंगे। उसका ऊपर ब्लॉक रहेगा, उसका ऊपर डिस्ट्रिक्ट रहेगा, जितना बेनिफिट मिलना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जिसके पास जमीन है फाइन, वहां से खेती बाड़ी करेगा, तो उसको एग्रीकल्चर का जो साधन होना चाहिए बीज क्या है फर्टिलाइजर उसको मिलेगा। जिसके पास एग्रीकल्चर लैंड नहीं है उसको गाय भैंस मिलेगा, वो गाय भैंस लेकर ग्रेजिंग करेगा, गाय का दूध आएगा अपने पास कुछ रखेगा खाने के लिए बाकी बेचेगा। अच्छा वो गाय भैंस चला गया, किसको छेली मिलेगा, किसको गोट मिलेगा, आई मीन ऑल दिस थिंग्स। जहां पर सपोज कम्युनिटी प्रॉपर्टी रिसोर्सेस, आई होप यू नो अबाउट CPR, कम्युनिटी प्रॉपर्टी रिसोर्सेस, गांव का जो जमीन होता है कॉमन प्रॉपर्टी जो होता है, वहां पर कुछ नर्सरी बनाएंगे तो वहां पर कुछ लोगों को एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा। ऐसे प्रोग्राम था IRDP, इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम। लाइक मनरेगा में अभी हम एसेट क्रिएशन का बात कर रहे हैं, वहां पर बेनिफिशियरी को बेनिफिट मिलेगा, लेकिन जिसको जो जरूरत है उसका पहले असेसमेंट होगा, क्या जरूरत है, कहाँ कहाँ मिलता है। फॉर एग्जाम्पल आपको गाय भैंस मिलेगा, मान लीजिए आप जर्सी गाय लाएंगे, अच्छा दूध देगा, ज्यादा दूध देगा, ज्यादा पैसा पाएगा। मैं उसका क्रिटिक्स बता रहा हूँ, प्रोग्राम तो बहुत अच्छा था, प्रोग्राम का 10 साल के बाद 5 साल के बाद इवैल्यूएशन किया गया, देखा प्रोग्राम में बहुत गड़बड़ है। आई एम गिविंग अ कॉन्क्रीट एग्जाम्पल, सपोज मेरे घर में मेरा जमीन नहीं, मुझे गाय चाहिए, फाइन, गांव का जो आस पास में जो वेटरनरी डॉक्टर आया मुझे बोल दिया, अच्छा फरीदा साहब आपको क्या चाहिए, नहीं सर मुझे भैंस चाहिए, यू नो भोपालो चाहिए, काऊ चाहिए, ठीक है, उन्होंने हरियाणा से जर्सी गाय लेकर मुझे दे दिया, फाइन। मैं उड़ीसा का रहता हूँ, कलाहंडी डिस्ट्रिक्ट में कोरापुट ट्राइबल एरिया में, हिली एरिया में रहता हूँ, फाइन, जर्सी गाय आ गया। अरे भाई जर्सी गाय का खाना पीना दूसरा होता है, उसका क्लाइमेटिक कंडीशन दूसरा होता है, उसका मेडिसिन फेडिसिन जो चाहिए दूसरा होता है। उसको जब हम लेकर के कलाहंडी कोरापुट में रख लिया तो उसका प्रोडक्टिविटी कम हो गया, उसका हमने कुछ खाना नहीं दे पाया, उसको सिर्फ गांव का बंजारा जमीन में यू नो उसको ग्रेजिंग करने के लिए छोड़ दिया, लाइक दैट। सो अल्टीमेटली द प्रोडक्टिविटी ऑफ द काउ रिड्यूसेस, तो मुझे जो बेनिफिट मिलना चाहिए था मिलना नहीं मिल पाया। इन अदर वर्ड्स इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम एज ए प्रोग्राम स्टार्टेड विद लॉट ऑफ गुड आइडियाज, पोटेंशियल फॉर डेवलपिंग ईच एंड एवरी इंडिविजुअल जिसको जरूरत था। मान लीजिए आपके वहां पर प्लांटेशन किया गया, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, यू नो मान लीजिए गांव में प्लांटेशन होता है, आम का पेड़, नीम का पेड़, क्या है सागवान का पेड़, उसका वैल्यू है बिकॉज आम से आप लोग आम खाएंगे, नीम का बहुत सारा आप तो जानते हैं, नीम इज लाइक ए मेडिसिन ऑल दिस थिंग। सागवान जब बड़ा हो जाएगा उसका पेट को काट करके आप बेच सकते हैं, लेकिन क्या हुआ, फॉर एग्जाम्पल मैं कर रहा कालाहंडी कोरापुट का बात कर रहा हूँ, उड़ीसा का ट्राइवल, वहां पर देखा गया फॉरेन से आने वाला यूकेलिप्टस को प्लांटेशन करा दिया उन्होंने सोशल फॉरेस्ट्री प्रोग्राम में। अरे भाई यूकेलिप्टस कहाँ का है, ये इंडिया के सॉइल में पैदा हुआ है। इन अदर वर्ड्स आइडिया वाज गुड, प्लांटेशन हेल्पिंग द लोकल एनवायरनमेंट, इकोलॉजिकल प्रोटेक्शन, गिविंग पीपल रोजी रोटी, उन लोग कमाएंगे वहां से, बट उन्होंने दिया यूकेलिप्टस, उन्होंने दिया चाकुंडा, आई डोंट नो द चाकुंडा क्या होता है, एक पेड़ है जिसका फूल बड़ा बड़ा होता है लेकिन उसका कुछ यूटिलिटी नहीं है, तो वो सब लगाने में आई मीन पेड़ तो लग गया, गवर्नमेंट का रिकॉर्ड में आ गया पेड़, लेकिन आउटपुट क्या रहा उसका, ये जो चीज मैं बता रहा हूँ, दिस इज फॉर एग्जाम्पल। मान लीजिए वही प्रोग्राम में हम लोगेंगे वॉलंटरी एक्शन इन द कॉन्टेस्ट ऑफ रूरल डेवलपमेंट, जो जो बेनिफिशियरी वहां पर है, लोकल हॉर्टिकल्चर, लोकल एग्रीकल्चर, लोकल सोशल फॉरेस्ट, लोगों से बैठेंगे बोलेंगे सर हम इसी पंचायत में, एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, सपोज 100 एकड़ जमीन बंजारा खाली है, कहाँ पर पानी है, कहाँ पर पानी नहीं है, जहां पर पानी है वहां पर से नर्सरी बनाएंगे, जहां पर पानी नहीं है जो प्लांट लेस वाटर पर डिपेंडेंट वो वाला प्लांट बढ़ाएंगे, सागवान हो गया, आई डोंट नो एग्जैक्टली कहाँ लोकेशन में कैसे होता है, सागवान हो गया, सिसु हो गया, सिसम जो पेड़ बोला जाता है, हम उड़िया में सिसु बोलते हैं, आंवला हो गया, जामुन हो गया, आई मीन एनी ट्री फॉर दैट मैटर, but remember jamun, amla, all this guava, all these are eaten by rural children, rural people, to wahan se unko thoda sa proteins vitamins milta hai,
मान लीजिए पेड़ होता, बच्चे खाते वो भी अच्छा होता, जो जो बच गया कि ज्यादा हो गया मार्केट में बेच लो, मार्केट के साथ प्रोसेसिंग इंडस्ट्री का लिंकेज करो, इन अदर वर्ड्स डायरेक्ट सप्लाई करो, प्रोसेसिंग इंडस्ट्री अपने घर से ले जाएगा सामान और वो जेली जाम अचार बनाएगा। इफ देयर इज अ प्रॉपर लिंकेज यू सी हाउ मच बेनिफिट, कितना बेनिफिट उससे मिल रहा है, वो लिंकेज नहीं रहा आईआरडीपी प्रोग्राम में। इन अदर वर्ड्स 5 साल के बाद जब आईआरडीपी प्रोग्राम को इवैल्यूएट किया गया, देखिएगा बहुत सारा लूप होल्स है। इसीलिए आप देखे होंगे बहुत सारे पॉलिटिशियन, लाइक आई एम नॉट ए पॉलिटिशियन, मैं स्टूडेंट पॉलिटिकल साइंस, नॉनदिलेस पब्लिक पॉलिसी पॉइंट ऑफ व्यू हम जब डिस्कशन करते हैं, बहुत सब ये बोला जाता है भाई दिल्ली साहब जो प्लान बना लेते हैं विलेज के लिए, नहीं देख करके, नहीं जान करके, अनुभव नहीं हो करके, जो जमीन से जुड़ा हूँ उससे नहीं पूछ करके प्लान अल्टीमेटली ऐसा ही सफर करेगा। Am I right or wrong? अनुराग, पुष्पांजलि, आलोक बताइए, मैं जो बता रहा हूँ मैं हकीकत है कि नहीं, आप बताइए। एक्चुअली वो सेंट्रल सॉरी बोलो बोलो बाबू, एक्चुअली जो सेंटर में होते हैं उन्हें ग्राउंड लेवल का कोई आइडिया होता नहीं है ज्यादा, मतलब राइट, because see volunteer action kitna important, pehla concept ka samjhiye, then things will come to you know, I hope I will take another 2-3 classes just to samjhane ke liye ki volunteer actions kya hota hai, then I'll talk about government GO plus NGO, governmental organizations versus non governmental org, and in that context how Kapat played a great role to bridge the gap between all of us. In other words, Kapat ek cement jaise kaam kiya, wo synthesize karne ke liye chahta tha government ko, NGO ko, beneficiaries ko, technocrat ko, padha likha log jaise hum hai, aap hai, aap jaise young professional ko unhone naukri bhi dete the Kapat, aaj tak band ho gaya hai, I don't know aap log syllabus mein halek rakha gaya hai, lekin thoda sa isko improve karke hum dusra context mein discussion kar sakte the, main ek example deke fir class khatam karunga, fit plan ho gaya, another 5 to 7 minutes, suniye गवर्नमेंट का भी जो बता रहे थे कैसे प्लान्स होता है, प्रोग्राम्स होता है, आइडिया देखो इंटेंशन बहुत अच्छा है, मेरा मकसद कि आप लोगों का कुछ नॉलेज इंफॉर्मेशन देना है, मकसद ना सही है, लेकिन मेरा जो बच्चे लोग समझ नहीं पाएंगे मैं बोलता जाऊंगा एंड वो लोग को एट द एंड ऑफ द डे हवा में चला जाएगा, बाउंस होते क्या फायदा होगा, उस तक कुछ समझ में आना चाहिए। एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, सब लोग जानते हैं अभी स्वच्छ भारत अभियान मोदी जी ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर आने के बाद कितना जोर से चल रहा है, गाँव गाँव में टॉयलेट बन रहा है, टीवी में एडवर्टाइजिंग में अमिताभ बच्चन आ रहा है, कभी करिश्मा कपूर आ रहा है, कभी करीना कपूर आ रहा है, कभी हेमा मालिनी आ रहा है, कभी अक्षय कुमार आ रहा है, अच्छा भी लग रहा है, इतना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, गांव गांव में बन रहा है, सरकार भी दे रहा है कि जिससे गरीब का टॉयलेट नहीं है, हालांकि सबका घर में टॉयलेट है, एंड अक्षय कुमार वेंट टू दैट एक्सटेंट ऑफ हैविंग ए फिल्म टॉयलेट एक प्रेम कथा करके उन्होंने पिक्चर भी बना दिया, पिक्चर में स्टोरी है कि लड़की बोल रहा है मैं शादी नहीं करूंगा जब तक दूल्हा का घर में टॉयलेट नहीं होता है, ठीक है अच्छा बात है, बाय द वे क्यों दुल्हन हमारा जाएगा मैदान को, खुला मैदान को टॉयलेट करने के लिए, वेरी गुड कॉन्सेप्ट, बट मेरा थोड़ा सा उसमें एक रिक्वेस्ट है आप लोगों को समझने के लिए, भाई टॉयलेट तो बना दिया आपने, कभी गांव में गए हैं देखे हैं सरकारी लोग BDO SDO कलेक्टर साहब कि गांव में सपोज अपने अपने गांव का बात करें, मैं मेरा गांव का बात करूंगा, पुष्पांजलि अपने गांव का बात करेगा, अनुराग अपनी उदित एंड ऑल दिस पर्पल, गांव में भाई हकीकत बताइए वो जो टॉयलेट बना है कितना परसेंटेज यूज होता है, कितना परसेंटेज यूज नहीं होता है, ऑनेस्टली बताइए, मेरा रफ एस्टिमेट है कि मोर और लेस मैक्सिमम 50% और 50% यूज नहीं होता है, आई एम राइट और रॉन्ग, प्लीज टेल मी ऑनेस्टली पुष्पांजलि। यस सर, बहुत कम ही यूज होता है, लेस देन 50%। हां सर, मैंने इस पे इंटर्नशिप किया था सर, तो मैंने जिस ब्लॉक को लिया था मैंने वहाँ लगभग लोगों मोर देन सर 80% लोगों को मैंने यूज टू में ला दिया था सर। वेरी गुड वेरी गुड, तो बाकी भी 20% बच गया, सपोज आपका ज्यादा प्रोग्रेसिव ब्लॉक है मान लीजिए, लेट अस प्रेज्यूम हम इमेजिन करते हैं कि वो ब्लॉक प्रोग्रेसिव लग समझ में आ रहे हैं एटसेट्रा एटसेट्रा, लेकिन 20% क्यों नहीं हो रहा है, मान लीजिए मोदी साहब कभी कभी सुबह थोड़ा सा रेलवे ट्रैक में बनारस आएंगे थोड़ा सा 1-2 किलोमीटर घूमेंगे उनका पता चल जाएगा, रेलवे ट्रैक में सुबह सुबह लोग कैसे स्वच्छ भारत अभियान करते हैं उनका एकदम पता चल जाएगा, एंड डोंट गेट अदरवाइज मैं दिल्ली में रहा हूँ यूपी बिहार दिल्ली इसी लाइन में थोड़ा ज्यादा लोग स्वच्छ भारत कोई रेलवे ट्रैक में कर लेते हैं, बिकॉज वो खुला मैदान है, किसी का बाप का प्रॉपर्टी नहीं है, कोई बोलने वाला नहीं, क्वेश्चन वो नहीं है, क्वेश्चन इज आपने तो बना दिया फाइन, कभी आपने लोगों का जो कल्चरल इश्यूज, सोशल फैक्टर्स, कम्युनिकेशन इश्यूज, बिहेवियरल एस्पेक्ट उसको कभी स्टडी किया? आई एम गिविंग अ कॉन्क्रीट एग्जांपल, मैटर इज दैट गांव में टॉयलेट बन गया फॉर एग्जांपल, गांव में बहुत ओल्ड एजेड औरत रहते हैं, सपोज सासू माँ बहू माँ सब रहते हैं,
सासू क्या करता था, पहले तालाब को जाता था, नदी को जाता था, आपने उसी उम्र का बुढ़ियाओं के साथ बात करते थे, सपोज आपके ग्रैंड मदर का इसके बाद मान लीजिए बात करेंगे, आपने आपस में थोड़ा सा मतलब सुख दुख होंगे, सुख दुख मतलब यू नो कम्युनिकेशन, शेयरिंग द इमोशन, सेंटीमेंट्स, प्रॉब्लम्स, इश्यूज एटसेट्रा, कैसे उसका बहू का साथ झगड़ा हुआ, कैसे उसका बेटा उसको कुछ बोला नहीं, मेडिसिन कौन लाया, उसका तबीयत कैसे, ऑल दिस स्टफ। जब ये चल रहा था उनका जो कम्युनिकेशन का स्पेस था वो चल रहा था, देवर हैप्पी, तालाब को जाते थे, नदी को जाते थे, लेकिन देवर हैप्पी। लेकिन जब से स्वच्छ भारत अभियान में टॉयलेट बन गया, अब वो ना तालाब जा पा रहे ना बात कर पा रहे, उनका जो अंदर में जो एंग्यूसमेंट है, जो फ्रस्ट्रेशन है, जो प्रॉब्लम है, किसका संचार करेंगे। अल्टीमेटली देखा गया 15 दिन 20 दिन के बाद वही टॉयलेट में तालाब पड़ा, वो फिर तालाब जाना शुरू कर लिया। इन अदर वर्ड्स, बिहेवियरल एस्पेक्ट, सोशल एस्पेक्ट, कल्चरल एस्पेक्ट एंड द वे पीपल आर डूइंग दिस प्रैक्टिस फॉर जनरेशन। अब गांव को जाइए, गांव को तालाब को नदी को टॉयलेट करने के लिए जाना, हम जब छोटे बच्चे थे सदियों से हंड्रेड्स ऑफ इयर्स से चलता, इसका मतलब नहीं मैं इसको सपोर्ट कर रहा, मैं बोला फैक्ट क्या, आपने कभी फैक्ट को समझने के लिए कोशिश नहीं किया। साइंटिफिक पॉइंट्स आपने सही बताया कि टॉयलेट होना चाहिए, लोग यूज करना चाहिए, लेकिन टॉयलेट में पानी का साधन है, टॉयलेट में वेंटिलेशन का साधन है, टॉयलेट में फ्लश का साधन है, आपने वो नहीं बनाया। एंड सरकारी आंकड़ा को बढ़ाने के लिए आपने टॉयलेट बन गया करके जो रिपोर्ट दिखा दिया, वो टॉयलेट में अल्टीमेटली गाय भैंस का दाना रह रहा है, छेली आपके घर में जो है छेली को आप वहां पर अंदर में रख रहे हैं। All these problems, be it technical, be it structural, be it administrative, be it cultural, has led to a situation जहाँ पर हम मजबूर हो रहे हैं बोलने के लिए कि स्वच्छ भारत अभियान इंडिया में अभी तक एटलीस्ट सफल नहीं हुआ है। शायद आपसे कोई गांव, कोई क्लब को शायद आपने एक्सपेरिमेंट किया होगा, थोड़ा सा अच्छा से प्रोग्रेस हुआ होगा, बट अभी भी मैं बोल रहा हूँ आप बिहार, यूपी, उड़ीसा, बिहार ये भी सिर्फ क्यों, हरियाणा जाइए, पंजाब थोड़ा बहुत एडवांस है, उड़ीसा जाइए, बंगाल जाइए, अभी भी तालाब जाना, नदी को जाना, नदी मतलब रिवर जो आपकी है, पॉन्ड को जाना, वो इससे रेगुलर डे टू डे प्रैक्टिस। तो कहने का मतलब क्या है, मैं इसीलिए ये पॉइंट को, जो हमने प्रोग्राम किया स्वच्छ भारत अभियान, टॉयलेट घर घर में, पीने का पानी का साधन, ये जो स्लोगन हमने दे दिया, जब तक लोगों ने वॉलंटियरली पार्टिसिपेशन नहीं करेंगे ये प्रोग्राम फ्लॉप होते जाएगा। जैसे हम सुपर डुम्पर हिट बोलते हैं, ये सुपर डम्पर बम्पर फ्लॉप होते जा रहा है। इसका मतलब प्रोग्राम पर प्रोग्राम करते जाएंगे, ये फ्लॉप पर फ्लॉप होते जाएगा, पैसा पर पैसा खर्चा होता जाएगा, सरकारी आंकड़ा बढ़ते जाएगा, बट एट द एंड ऑफ द डे हम लोग ये कंक्लूजन में सिद्धांत उपनीत हो गए कि रूरल डेवलपमेंट 1960s में जो था अभी भी वही है। फर्क ये है, उसी टाइम गांव में साइकिल भी नहीं था, आज घर घर में टीवी है, घर घर में क्या है, मोटरसाइकिल है, घर घर में मोबाइल है, घर का आजकल बच्चा, गांव का भी मैसन वर्कर फार्मर का बच्चा भी टूटा मोटा दो कमरे वाला विलेज इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ रहा है, हेलो हाय डैडी मम्मी दो चार इंग्लिश बोल देता है, उसके बाद जो आए नहीं है दूसरा बात है, थैंक यू यस सर दो चार बोल देता है, और जब दो चार लाइन बोल देता है बाप माँ का छाती गर्व में कैसे फूल जाता है। देखो हम गाँव में रहते हैं, उड़ीसा में, कलाहंडी में, कोरापुट में, बिहार में, झाबुआ में, डाल्टनगंज में, कि कहां पर, I mean any place, and हमारा हम मजदूरी कर रहे हैं, खेती बाड़ी कर रहे हैं, रिक्शा चला रहे हैं, ऑटो चला रहे हैं, लेकिन हमारा बेटा इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ रहा है, हेलो हाय बाय इन अ गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग इतना ही बोल भी देता है हमारा छाती फूल जाता है। इज इट द रूरल डेवलपमेंट वी आर टॉकिंग अबाउट? What about the policies and programs of the government of India since independence till now? Till then, we'll cover a couple of important programs, the way I talked about IRDP, the way I talked about Swachh Bharat Abhiyan, and a couple of other programs also, and hum unka post-mortem karenge. कि उसमें क्या प्रॉब्लम था, जैसे आदमी मर जाता डॉक्टर क्या करते, उसका फुसफुस में क्या था, छाती में क्या था, ब्रेन में क्या था, हम छोटा जितना हमारा नॉलेज है टूटा मोटा करके छोटा मोटा उसका भी पोस्टमार्टम करेंगे कि प्रोग्राम में फ्लॉज कहाँ पर है। And one of the flaws of all this program is voluntary actions of people is lacking or has not been considered in an appropriate level. And as a result of which, the consequences are visible. The program is either half-made or half-implemented. वो half में ही रह जाता है. Program कभी full नहीं हो पाता. So I'm stopping my class right now. It is exactly 6 o'clock. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
श्वेता राहुल प्लीज बी इन टच विद मी राहुल इन केस ऑफ एनी प्रॉब्लम प्लीज फील फ्री टू कम्युनिकेट दिस इज माय बिगिनिंग आई जॉइन वेरी रिसेंटली आपको अगले साल भी मैं आपके कोर्सेस लूंगा आई होप सम ऑफ यू विल राइट डिसर्टेशन अंडर माय गाइडेंस लैंग्वेज इज अ प्रॉब्लम आई कैन अंडरस्टैंड बिकॉज माय हिंदी इज नॉट दैट गुड लेकिन काम चलाओ हिंदी में बोल सकता हूं बिकॉज इन माय स्कूल एंड कॉलेज मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन वाज इन इंग्लिश एंड व्हेन आई टॉक डाउन का सॉरी आपका होम टाउन आई एम फ्रॉम ओडिशा बेसिकली Born in Koraput, studied in Kalahandi, then came to JNU for my master's, MPhil, PhD. जब मैं पढ़ाई शुरू किया, as a teacher, I went to National Law School. शुरुआत किया था हिदायतुल्लाह National Law University. उसका बाद गया निर्मा University, अहमदाबाद. वहाँ से गया इरमा, Rural Management Institute, आनंद, जहाँ पर भर्गीज क्यूरिन साहब का बात हम करते थे. वहाँ से आया मैं All India Institute of Local Self Government, लेकिन भुवनेश्वर में पोस्टिंग था. उसका बारे में हम कभी क्लास में डिस्कशन करेंगे देन आई जॉइन IIEPA जहां पर ब्यूरोक्रेट्स का ट्रेनिंग होता है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन आप लोग नाम सुने होंगे दिल्ली में 7 साल पढ़ाया था वहां से मैं आया IIT को एक रायबरेली में राजीव गांधी इंस्टीट्यूट ऑफ पेट्रोलियम टेक्नोलॉजी वहां पर मैं MBA बच्चों को पब्लिक पॉलिसी पढ़ा रहा था वहां पर मैं 3 साल पढ़ाया एज एन एसोसिएट प्रोफेसर एंड आई जॉइन पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट इन BHU वेरी रिसेंट इन द मंथ ऑफ फेब्रुवरी एज एन एसोसिएट प्रोफेसर इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन I will teach public administration, rural development, urban governance, public policy, principles and theories of management and couple of other papers to public administration students of master's level and undergraduate students and some of the classes of MA rural development also. आलोक ने मुझे बताया एंड दिन सामने बोले कि आप क्लास लीजिए बट मैं समय ज्यादा क्लास नहीं ला पा रहे बट फिर भी मेरा एक रिक्वेस्ट है जब तक हम परस्पर को सामने आमने नहीं देखेंगे नहीं मिलेंगे डिस्कशन नहीं करेंगे मेरा क्लास इतना लाइवली नहीं हो पाएगा ये मेरा 100% मेरा अनुभव है मेरा पर्सनल ओपिनियन मुझे पता नहीं आप लोग कैसे ऑनलाइन क्लास कितना इंप्रेसिव इफेक्टिव होता है बट जब सामने आमने सामने बैठ करके क्लास करेंगे जब कैंपस खोलेगा मिलेंगे आई बिलीव उस टाइम जो हमारा डिस्कशन रहेगा एंगेजमेंट रहेगा एकेडमिकली दैट विल बी मोर प्रोडक्टिव मोर फ्रूटफुल मोर लर्निंग फॉर बोथ दिस साइड्स यू एंड एज वेल एज मी तो आज मैं यहाँ पर रहता हूँ अभी फिर नेक्स्ट क्लास को मिलते हैं बात करते हैं फिर ठीक है थैंक यू